हाय गाइस, वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ गणेश टॉक वर्ल्ड। गाइस, बहुत टाइम बाद वीडियो आई, आई एम वेरी सॉरी, बट स्टार्ट करते हैं। गाइस, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ सेन बर्नार्ड पपीज़। ये अवेलेबल हैं गुजरात में, पोरबंदर में। तो अगर आप गुजरात में पोरबंदर में रहते हैं या वहाँ पे इन पपीज़ को लेने जा सकते हैं खुद से, तो ही आप ओनर को कांटेक्ट करिए, क्योंकि डिलीवरी 1 किलोमीटर तक भी नहीं है। और मैं तो वही कहूँगा जो हर वीडियो में कहता हूँ कि प्लीज़ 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 डिलीवरी के चक्कर में मत पड़िए, है ना भालू? हाँ, भालू भी कह रही है डिलीवरी के चक्कर में मत पड़िए। मना कर दो, रुको रुको, ऐसे कर दो, मत पड़िए। अच्छा ठीक है, डिलीवरी के चक्कर में मत पड़िए, क्योंकि सारे फ्रॉड डिलीवरी में ही होते हैं। तो गाइस, बात कर लेते हैं इनके प्राइस की। प्राइस मेरे हिसाब से ज़्यादा नहीं है यार, क्योंकि क्वालिटी बहुत अच्छी है। लोग ऐसी क्वालिटी का 25-25 हज़ार भी मांग लेते हैं। तो आप देख लो, मेल का प्राइस है ओनली 15,000 एंड फीमेल का प्राइस है 12,000। बाद बाकी मैं तो वही कहूँगा जो आपसे हर बार कहता हूँ, आप निगोशिएशन करवाने का पूरा ट्राई करो। हो सकता होगा तो हो जाएगा, नहीं हो सकता होगा तो नहीं हो पाएगा। तो चलिए गाइज, आपका ज़्यादा टाइम नहीं यूज़ करते, आप लोग वीडियो देख लीजिए। ये तो गवर्नमेंट गाइज, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलिएगा। अगर ऐसी और वीडियोस देखने की इच्छुक है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मैं आपके लिए ऐसी बहुत सारी प्यारी प्यारी वीडियोस लेके आता रहूँगा। गाइज, बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि मेरी वीडियो के नोटिफिकेशंस आप तक पहुँचते रहें। गाइज, अगर आप इन पपीज़ को लेना चाहते हो बेटा, हाँ छोड़ अच्छा जाओ जाओ। तो गाइज़, अगर आप इन पपीज़ में इंटरेस्टेड हैं, इनको लेना चाहते हैं, तो ओनर का नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उनसे डायरेक्टली बात कर सकते हैं। ये पपीज़ अवेलेबल थे पोरबंदर गुजरात में। मैं प्लीज़ फिर से कह रहा हूँ, डिलीवरी नहीं है, डिलीवरी के चक्कर में मत पड़िएगा। सारे फ्रॉड्स उसी में होते हैं। डिलीवरी 1 किलोमीटर है भी नहीं, वैसे ओनर ने भी यही बोला है। तो और गाइस, अगर आपके घर पे भी ऐसे ही कोई पपीज़ हुए हैं जो आप मेरे चैनल पे डलवाना चाहते हैं, कोई टैक्स नहीं है यार, इसका बिल्कुल फ्री है। बस हाँ, थोड़ा टाइम लगेगा, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस पड़े रहते हैं और मेरे पास ऑलरेडी बहुत ज़्यादा सारे मैसेजेस आए होते हैं। तो मेरा व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप मुझसे व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, इसी के साथ ये एपिसोड खत्म करते हैं। देखते रहिएगा आपको अपना फेवरेट चैनल गणेश टॉक वर्ल्ड।